हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल विकास तोंगड़। तो भाई उम्मीद करता हूँ मेरे सारे भाई ठीक ही होंगे। तो भाई आपका भाई फिर से एक नई वीडियो ले आया है। और भाई जिस भाई को भी इस वीडियो का सेकंड पार्ट चाहिए तो भाई कमेंट करके ज़रूर बता देना। तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना। तो भाई हमारे पास जो है महिंद्रा का 265 डाई ट्रैक्टर है, जो कि भाई हैरो के साथ इस खेत को भाई सार करेंगे और इस ट्रैक्टर की भाई फुल परफॉर्मेंस देखेंगे। भाई ये चल पाता है, नहीं चल पाता है, या कर देता है, नहीं कर देता है। भाई 2-3 पार्टों में इस वीडियो को पूरी ख़त्म कर देंगे हम। और देखते हैं भाई ट्रैक्टर में कितनी जान है, नहीं है। महिंद्रा भाई गाड़ियों के मामले में तो भाई सब में ज़्यादा हेल्प हो रहा है, और भाई ट्रैक्टर के मामले में भी देखते हैं, इसकी पावर चेक करते हैं। आज जो है टेस्टिंग पे है भाई ये ट्रैक्टर, और जो है ये इसमें चला रखा है, जो कि भाई सारी हैरो खोल रखी है। तो भाई बताएंगे भाई, वीडियो में बने रहो, वीडियो को देखो और भाई ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दो। तो वीडियो अच्छी लगी तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर